एक छोटी चिड़िया रोज नदी से एक एक तिनका लाती थी। लोग हंसते थे, इतनी मेहनत से क्या होगा। चिड़िया बिना रुके अपना काम करती रही। एक दिन जोरदार तूफान आया, बड़े बड़े घोंसले टूट गए, लेकिन उस छोटी चिड़िया का घोंसला सुरक्षित रहा। जो रोज थोड़ा थोड़ा मेहनत करता है, वक्त आने पर वही सबसे मजबूत खड़ा रहता है। अगर ये कहानी दिल को छू गई हो तो लाइक करो, शेयर करो और ऐसी सीख वाली कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।